श्री दुर्गा स्तुति प्रार्थना पहला अध्याय। वंदो गौरी गणपति शंकर और हनुमान, राम नाम प्रभाव से है सबका कल्याण। गुरुदेव के चरणों की रज मस्तक पे लगाऊं, शारदा माता की कृपा से लेखनी का वर पाऊं। नमो नारायण दास जी विप्रन कुल श्रृंगार, पूज्य पिता की कृपा से उपजे शुद्ध विचार। वंदु संत समाज को वंदु भक्तन भेक, जिनकी संगत से हुए उल्टे सीधे लेख। आदि शक्ति की वंदना करके शीश नवाऊं, सप्तशती के पाठ की भाषा सरल बनाऊं। क्षमा करें विद्वान सब, जान मुझे अनजान, चरणों की रज चाहता बालक चमन नादान। घर घर दुर्गा पाठ का हो जाए प्रचार, आदि शक्ति की भक्ति से होगा बेड़ा पार। कलयुग कपट कियो निज डेरा, कर्मों के वश कष्ट घनेरा। चिंता अगन में निस्तिन जरही, प्रभु का सिमरन कबू न करही। यह स्तुति लिखी जिनके कारण, दुख नाशक और कष्ट निवारण। मारकंडे ऋषि करें बखाना, संत सुनई लावे निज ध्याना। स्वारो चिप नामक मनवंतर में, सुरथ नामी राजा जग भर में। राज करत जब पड़ी लड़ाई, युद्ध में मरी सभी कटिकाई। राजा प्राण लिए तब भागा, राजकोष परिवार त्यागा। सचिवन बांट्यो सभी खजाना, राजन मरम यह वन में जाना। सुनी खबर अति भयो उदासा, राजपाट से हुआ निराशा। भटकत आयो इक्वन माही, मेधा मुनि के आश्रम जाई। मेधा मुनि का आश्रम था कल्याण निवास, रहने लगा सुरथ वहाँ बंद संतन का दास। एक दिन आया राजा को अपने राज्य का ध्यान, चुपके आश्रम से निकला पहुंचा वन में आन। मन में शोक अति उपजाए, निज नैन से नीर बहाए। पुर ममता अति ही दुख लागा, अपने आप को जान अभागा। मन में राजन करें विचारा, कर्मन वश पायो दुख भारा। रहे न नौकर आज्ञाकारी, गई राजधानी भी सारी। विदना मोहे भयो बपरीता, निश्चिन रहूं विपन भयभीता। देव करोगे कबू सहाई, काटो मोरी विपदा सिरियाई। सोचत सोचत रहो भुआला, आयो वैश्य एकते काला। तिन राजा को कीन प्रणामा, वैश्य समाधि कयो निज नामा। राजा कहे समाधि से कारण दो बतलाए, दुखी हुए मन मलिन से क्यों इस वन में आए। आह भरी उस वैश्य ने बोला हो बेचैन, सुमिरन कर निज दुख का भर आए जल नैन। वैश्य कष्ट मन का कह डाला, पुत्रों ने है घर से निकाला। छीन लिया धन संपत्ति मेरी, मोरी जान विपत ने घेरी। घर से धक्के खा वन आया, नारी ने भी दगा कमाया। संबंधी स्वजन सब त्यागे, दुख पावेंगे जीव अवागे। फिर भी मन में थीर न आवे, ममता वश हरदम कल पावे। मेरे रिश्तेदारों ने किया नीचों का काम, फिर भी उनके बिना ना आए मुझे आराम। सुरथ ने कहा मेरा भी ख्याल ऐसा, तुम्हारा हुआ ममता वश हाल जैसा। चले दोनों दुखिया मुनि आश्रम आए, चरण सिर निवाकर वचन ये सुनाए। ऋषि राज कर कृपा बतलाइएगा, हमें भेद जीवन का समझाइएगा। जिन्होंने हमारा निरादर किया है, हमें हर जगह बेआदर किया है। लिया छीन धन और सर्वस्व है जो, किया खाने तक से भी बेबस है जो। ये मन फिर भी क्यों उन्हीं को अपनाता है, उन्हीं के लिए क्यों ये घबराता है। हमारा ये मोह तो छुड़ा दीजिएगा, हमें अपने चरणों में लगा लीजिएगा। विनती उनकी मानकर मेधा ऋषि सुजान, उनके धीरज के लिए कहेंगे आत्मज्ञान। यह मोह ममता अति दुखदाई, सदा रहे जीवों में समाई। पशु पक्षी नर देव गंधर्वा, ममता वश पावे दुख सर्वा। ग्रह संबंधी पुत्र और नारी, सबने ममता झूठी ढारी। यद्यपि झूठ मगर ना छूटे, इसी के कारण कर्म है फूटे। ममता वश चिड़ी चौक चुगाए, भूखी रहे बच्चों को खिलाए। ममता ने बांधे सब प्राणी, ब्राह्मण डोम यह राजा रानी। ममता ने जग को बौराया, हर प्राणी का ज्ञान भुलाया। ज्ञान बिना हर जीव दुखारी, आए सर पर विपदा भारी। तुमको ज्ञान यथार्थ नाही, तभी तो दुख मानो मन माही। पुत्र करे माँ बाप को लाख बार धिक्कार, मात पिता छोड़े नहीं फिर भी झूठा प्यार। योग निद्रा इसी तो ममता का है नाम, जीवों को कर रखा है इसी ने बेआराम। भगवान विष्णु की भक्ति यह भक्तों की खातिर भक्ति, यह माँ माया नाम धर आया है, भगवती का रूप बनाया है। ज्ञानियों के मन को हरती है, प्राणियों को बेबस करती है। ये शक्ति मन भरमाती है, ये ममता में फंसाती है। यह जिस पर कृपा करती है उसके दुखों को हरती है, जिसको देती वरदान है ये उसका करती कल्याण है ये।
यही विद्या कहलाती है, अविद्या भी बन जाती है। संसार को तारने वाली है, ये दुर्गा महाकाली है। संपूर्ण जग की मालिक है, ये कुल सृष्टि की पालिक है। ऋषि ने पूछा, राजा ने कारण दो बतलाए, भगवती की उत्पत्ति का भेद हमें समझाओ। मुनि मेधा बोले, सुनो ध्यान से। मग्न निद्रा में विष्णु भगवान थे आराम से, शेष शैया पे वो। असुर मधु कैटव वहाँ प्रगटे दो। श्रवण मैल से प्रभु की लेकर जन्म, लगे ब्रह्मा जी को वो करने खत्म। उन्हें देख ब्रह्मा जी घबरा गए, लखी निद्रा प्रभु की तो चकरा गए। तभी मगन मन ब्रह्मा स्तुति करी, कि इस योग निद्रा को त्यागो हरि। कहा, शक्ति निद्रा तू बन भगवती, तू स्वाहा तू अम्बे तू सुख संपत्ति। तू सावित्री संध्या विश्वाधार, तू है उत्पत्ति पालन व संहार। तू तेरी रचना से ही ये संसार है, किसी ने न पाया तेरा पार है। गदा शंख चक्र पदम हाथ ले, तो भक्तों का अपने सदा साथ दे। महामाया तब चरण ध्याऊं, तुमरी कृपा अभय पद पाऊं। ब्रह्मा विष्णु शिव उपजाए, धारण विविध शरीर कर आए। तुमरी स्तुति की न जाए, कोई न पार तुम्हारा पाए। मधु कैटव मोहे मारन आए, तुम बिन शक्ति कौन बचाए। प्रभु के नेत्र से हट जाओ, शेष शैया से इन्हें जगाओ। असुरों पर मोह ममता डालो, शरणागत को देवी बचा लो। सुन स्तुति प्रगटी माया, प्रभु आँखों से निकली छाया। तामसी देवी नाम धराया, ब्रह्मा खातिर प्रभु जगाया। योग निद्रा के हटते ही प्रभु उगाड़े नैन, मधु कैटव को देखकर बोले क्रोधित बैन। ब्रह्मा मेरा अंश है, मार सके ना कोई, मुझसे बल आजमाने को लड़ देखो तुम दोए। प्रभु गदा लेकर उठे, करने दैत्य संहार। पराक्रमी योद्धा लड़े वो वर्ष 5000। तभी देवी महामाया ने दैत्यों के मन भरमाए, भगवानों के हृदय में दिया अभिमान जगाए। अभिमानी कहने लगे, सुन विष्णुधर ध्यान, युद्ध से हम प्रसन्न हैं, मांगो कुछ वरदान। प्रभु थे कोतक कर रहे, बोले इतना हो, मेरे हाथों से मरो वचन मुझे जो दो। वचनबद्ध हो राक्षस, जल को देखा पार, काल से बचने के लिए कहते शब्द उच्चार। जल ही जल चहूँ और है, ब्रह्मा कमल विराज। मारना चाहते हो हमें तो सुनिए महाराज। वध की जो उस जगह पे, जलना जहाँ दिखाए। प्रभु ने इतना सुनते ही जांग पे लिया लिटाए। चक्र सुदर्शन से दिए दोनों के सिर काट, खुले नैन रह गए दोनों के देखत प्रभु की बाट। ब्रह्मा जी की स्तुति सुन प्रगटी महामाया, पाठ पढ़े जो प्रेम से उसकी करे सहाय। शक्ति के प्रभाव का पहला ये अध्याय, चमन पाठ का कारण लिया सहजे शब्द बनाए। श्रद्धा भक्ति से करो शक्ति का गुणगान, रिद्धि सिद्धि नवनिधि दे करें दाती कल्याण।